गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कल आपने वैलेंस बॉन्ड थ्योरी रिलेटेड क्वेश्चंस करता था। इन टेक्स्ट एक्सरसाइज क्वेश्चन, हाउ टू फाइंड आउट हाइब्रिड स्टेट, देन मैग्नेटिक प्रॉपर्टी एंड ऑल। और कुछ क्वेश्चंस हमने किए थे, कुछ अभी और करने के बाकी हैं। क्लियर? सो वी आर स्टार्टिंग विथ क्वेश्चन नंबर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं करवाती हूँ। 9.7, it's FeH2O6 3+, strongly paramagnetic, while FeCN6 3- is weakly paramagnetic. Explain. FeH2O6 3+, 9.7 question. सब दो तीन चार मार्क में पूछे जा सकते हैं, और मैंने आपको पहले भी बोला इनमें से जरूर आएगा एक क्वेश्चन ना, कॉम्प्लेक्स कंपेयर करने या एक्सप्लेन करो ज्योमेट्री या एमसीक्यूज में, डेफिनेटली वन क्वेश्चन विल बी देयर। सो कॉम्प्लेक्सेस आर FeH2O6 3+, और दूसरा कॉम्प्लेक्स बोल रहा है FeCN6 3-। एक को बोल रहा है ये वीकली पैरामैग्नेटिक है और एक स्ट्रॉन्गली पैरामैग्नेटिक है, मतलब एक है जो हेक्सा एक्वा आयन 3, उसमें ज्यादा अनपेड इलेक्ट्रॉन है, दैट्स व्हाई इट इज स्ट्रॉन्गली पैरामैग्नेटिक। और जो कॉम्प्लेक्स है FeCN6 3-, हेक्सा साइनाइडो फेरेट 3, इमा ऊंचा से नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन, सो इट इज वीकली पैरामैग्नेटिक। हाउ कैन वी फाइंड आउट? विद द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन। सी विल कंपेयर देम। फर्स्ट विल फाइंड देयर ऑक्सीडेशन स्टेट। यहाँ पे जो Fe है उसका ऑक्सीडेशन स्टेट कितना होगा या ऑक्सीडेशन नंबर, ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ Fe 3 आएगा, क्योंकि वाटर तो जीरो होता है इसलिए Fe का 3। यहाँ पे अगर आप कैलकुलेट करो ऑक्सीडेशन स्टेट या ऑक्सीडेशन नंबर कितना आएगा, +3। बोथ आर इन +3 ऑक्सीडेशन स्टेट। Valency of cyanide is -1, so it is -6, and whole equal to -3, so oxidation state will be 3. Both are octahedral complex, क्योंकि दोनों में coordination number 6 है, और octahedral complex होता है अगर, तो दो type की hybridization possible हो सकती है, either sp3d2 or d2sp3. Let's find out which is correct for both. First we'll write the configuration. Fe has configuration 26 atomic number होता है, so argon 3d6 4s2, and here also atom is Fe, so configuration is argon 3d6 4s2. In both complex Fe is in +3 oxidation state, 2 electron will be lost from s, 1 from d, so configuration become argon 3d5. There are 5 unpaired electron in d orbital. S is vacant, p is vacant, and 4d is also vacant. Okay, same here. Fe in +3 oxidation state, the configuration will be 3d5. 2 and 1, 3 electron will be lost. So there are 5 electron in d orbital. 3d 4s में दो vacant, 4p is vacant and 4d is also vacant. Now, this is configuration of Fe3+ in both the complex. Now we have to see the ligand, whether ligand is strong or weak. तो अगर अपन H2O6 में देखें, तो water is weak ligand. If water is weak ligand, then it cannot do the necessary arrangement. It cannot pair up the electrons that are present in d orbital. So, likhoge as H2O, weak ligand, it can't pair up unpaired electron. So, kaun sa hybridization hoga? sp3d2.
और क्या कॉम्प्लेक्स का स्ट्रक्चर बनेगा, कॉन्फिगरेशन आएगा Fe(H2O6)3+ અને કોન્ફિગરેશન શું આવશે 3d5 એટલે 3d માં જે 5 ઇલેક્ટ્રોન છે એમ નેમ રહેશે this ઓર sp3d2 હાઇબ્રિડાઇઝેશન હોગા 4s 4p 4d ઓર્બિટલ અંડરગો મિક્સિંગ એન્ડ ફોર્મ 6 હાઇબ્રિડ ઓર્બિટલ્સ these are 6 હાઇબ્રિડ ઓર્બિટલ 3 4 5 એન્ડ this 6 sp3d2 હાઇબ્રિડ ઓર્બિટલ ઇન વિચ ligand will donate their electron pair. So if we see this complex, its electronic configuration, there are 5 unpaired electron in d orbital because water is weak ligand. So water to pair up nahi kar paya. So 5d jo electrons are unpaired as it is. And due to 5 unpaired electron, magnetic moment will be 5.92 according to the formula. Mu equals n into n plus 2. What is n? 5 unpaired electron. So its magnetic moment will be 5.92 Bohr magneto. But in case of FeCn6 3-, as Cn minus is a strong ligand, Cn minus is strong ligand. Ab ye agar strong hai to ye to necessary arrangement kar payega. Ye jo 5d unpaired electrons hai 5, they can be pair up, pair karega inko. So it can do necessary arrangement. It can do necessary arrangement. Necessary arrangement mein electrons ko pair up kar dega. To ye jo d ke electrons dikh rahe hain wo pair up ho jayenge. 1, 2, 3, 4 aur ye 5. To 2 jo 3d orbitals hain wo vacant ho jayenge. Along with 1, 4s. 3, 4p, they undergo d2sp3 hybridization. कौन सा hybridization करेंगे? d2sp3. इसमें sp3d2 क्योंकि d खाली नहीं था 3d. क्यों खाली नहीं था? क्योंकि उसमें water है, वो weak ligand है, उसने pair नहीं किया d में. तो d तो सारे भरे हुए electron से. इसलिए sp3d2 hybridization हुआ. उसमें cyanide strong ligand था, उसने necessary arrangement किया. अब एक ही अनपेड इलेक्ट्रॉन है ना. कॉम्प्लेक्स का कॉन्फ़िगरेशन कैसे बनेगा? FeCn6 3-, इट हैज कॉन्फ़िगरेशन, देयर आर इलेक्ट्रॉन्स, अनपेड इलेक्ट्रॉन इन डी ऑर्बिटल एंड 6 d2sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स आर देयर इन विच लिगेंड विल डोनेट देयर इलेक्ट्रॉन पेयर. दीज आर d2sp3 हाइब्रिड ऑर्बिटल. And this is 3D orbital in which one unpaired electron is present. Due to presence of one unpaired electron, its magnetic moment value will be 1.73 bm. So it is weakly paramagnetic, it is a strongly paramagnetic. Depending upon the unpaired electron, Fe(H2O6)3+ has 5 unpaired electron, so it is a strongly paramagnetic. While FeCn6 3- has only one unpaired electron in 3D orbital. So it is weakly paramagnetic. Clear? Kiska khel hai sab? Ligand, whether it is strong or weak. If it is strong, just pair up the electrons of 3D orbital. If ligand is weak, no need pair nahi karne ka. Jo orbitals available hai, they will undergo hybridization and form complex. Clear? नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं. पर ये सारे क्वेश्चन 2 से 3 मार्क में पूछे जा सकते हैं. कॉन्फ़िगरेशन मस्त है और समझाना पड़ेगा कि एक वीक लिगेंड है और एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है. ऐसे कोई भी कॉम्प्लेक्स हमको दे सकता है, पूछ सकता है इसकी ज्योमेट्री एक्सप्लेन करो, या ये ऐसा पैरामैग्नेटिक क्यों है, ये डायमैग्नेटिक क्यों है. एवरीथिंग कैन बी एक्सप्लेन बाय नोइंग कॉन्फ़िगरेशन, सेकेंडली बाय नेचर ऑफ लिगेंड, वेदर इट इज स्ट्रॉन्ग और वीक, उस हिसाब से अपन पता लगा सकते हैं कि वेदर ज्योमेट्री विल बी ऑक्टाहेड्रल और स्क्वायर प्लानर. वो कोऑर्डिनेशन नंबर से पता लगेगा. तो 3 चीजें अगर हमें पता है तो वी कैन इजीली एक्सप्लेन. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है CONH3+ 9.8 वी आर टॉकिंग अबाउट. CONH3+ इज इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स. NINH3+2+ इज
outer orbital complex. 9.8. CO, NH3+, or 3+. और दूसरा कॉम्प्लेक्स बोल रहा है Ni, NH3+, 2+. This is inner orbital complex. Inner orbital complex. ऐसा प्रूव करके बताना, एक्सप्लेन करना है हमको. This is outer orbital complex. What do you mean by inner and outer orbital complex? We can see by their formula, both of them have coordination number 6. NH3+6 है दोनों में, coordination number 6 है. If coordination number is 6, then two types of geometries can be possible. Two types of hybridization can be possible. Either sp3d2 or d2sp3. Now he's telling that this complex undergo d2sp3 hybridization, inner orbital complex. Inner d orbital will participate. And this complex will undergo outer orbital complex, sp3d2. उसमें sp3d2 hybridization होगा, इसमें d2sp3 hybridization होगा. ऐसा क्यों, जबकि दोनों में एक ही टाइप के ligand है. ऐसा भी नहीं है कि एक में strong ligand एक में weak है. दोनों में अमोनिया ligand है और अमोनिया strong होता है. तो क्यों कोबाल्ट वाला जो complex है वो inner है और जो निकल का complex है वो outer orbital complex है. हम देखेंगे सब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से. सबसे पहले कोबाल्ट का लिखते हैं. कॉन्फ़िगरेशन ऑफ कोबाल्ट इज आर्गन 3d7 4s2. इट्स ऑक्सीडेशन स्टेट +3 में कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा 3d6. टू इलेक्ट्रॉन्स विल बी लॉस्ट फ्रॉम s एंड वन फ्रॉम d, सो कॉन्फ़िगरेशन विल बी 3d6. इस टाइप का कॉन्फ़िगरेशन होगा. 1, 2, 3, 4, and 5. 3D में टोटल 6 इलेक्ट्रॉन्स. फिर S खाली है, P खाली है और इधर D भी खाली है, जो चाहे वो यूज करो. 4D, 4P, 4S वेकेंट. बट ये कह रहा है इसमें d2sp3 हाइब्रिडाइजेशन है. क्यों है? क्योंकि अमाइन जो है वो स्ट्रॉन्ग लिगेंड है और वो जो 3D के इलेक्ट्रॉन्स उनको पैर अप कर सकता है. तो अगर ये 3D के इलेक्ट्रॉन्स को पैर अप कर देता है, कितने 6 इलेक्ट्रॉन्स है ना, 3 ऑर्बिटल में ऑक्यूपाई हो जाएंगे, तो 2 डी ऑर्बिटल वेकेंट हो जाएंगे. ये 2 डी ऑर्बिटल 1s और 3 p के साथ कौन सा हाइब्रिडाइजेशन कर सकते हैं, d2sp3. दिस इज 4s, दिस इज 4p. सो एज अमाइन इज स्ट्रॉन्ग लिगेंड, इट पेयर अप द इलेक्ट्रॉन्स. जो 6 इलेक्ट्रॉन्स दिखाई दे रहे हैं 3d ऑर्बिटल में, वो 3 ऑर्बिटल में ऑक्यूपाई हो जाएंगे. अभी 5 में है, 3 में ऑक्यूपाई हो जाते हैं. तो 2 डी ऑर्बिटल वेकेंट. वो 2 डी ऑर्बिटल जो वेकेंट है वो 4s और 4p के साथ हाइब्रिडाइज होके 6 हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाएगा और 6 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स में लिगेंड अपने इलेक्ट्रॉन पे डोनेट करेगा. तो ये जो कॉम्प्लेक्स है इसमें कौन सा हाइब्रिड स्टेट पॉसिबल होगा, d2sp3. इट इज इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स. इनो कॉन्फिगरेशन कहेंगे उधर से CO NH3+6, 3+. D में 3 ऑर्बिटल है और 3 में 6 इलेक्ट्रॉन है. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then these 6 ऑर्बिटल्स विल बी ऑफ सेम एनर्जी, हाइब्रिड ऑर्बिटल है. इनमें लिगेंड्स अपने इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर देगा. तो व्हाट काइंड ऑफ हाइब्रिडाइजेशन, d2sp3. हेंस वी कैन से दैट इट इज इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स. अब सवाल ये आता है कि निकल वाले कॉम्प्लेक्स में भी अमोनिया है, अमोनिया इलेक्ट्रॉन्स को पेयर करता है, तो फिर क्यों निकल वाला जो कॉम्प्लेक्स है वो आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स है. कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, इसलिए ख्याल आवे जैसे व्हाइट इज सो. नाउ वी विल राइट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ निकल. एटॉमिक नंबर 28, सो इट इज आर्गन 3d8 4s2. And in +2 state, because here the oxidation state is +2, so in +2 it is argon 3d8. 8 electrons in d orbital. 1, 2, 3, 4, and 5. No doubt ammonia is a strong ligand. S khali hai. P is also vacant.
D is also vacant. 4D, 4P, 4S और ये 3D. हाँ, अमोनिया स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, वो पेयर अप कर सकता है, लेकिन अगर ये इलेक्ट्रॉन पेयर भी हो जाता है ना, अगर ये इलेक्ट्रॉन अमोनिया पेयर भी कर दे तो टोटल 8 इलेक्ट्रॉन्स हैं, 4 ऑर्बिटल में आएंगे, एक ही डी ऑर्बिटल खाली होगा. हमको तो D2SP3 के लिए 2 डी ऑर्बिटल खाली होने चाहिए, तो ऑर्बिटल खाली नहीं है, इसलिए D2SP3 पॉसिबल ही नहीं होगा. जो खाली ऑर्बिटल्स होंगे वो ही हाइब्रिडाइज होंगे, उसी में लिगेंड अपने इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगा. तो यहाँ भले ना अमोनिया स्ट्रॉन्ग लिगेंड छे, ये पेयर करी भी दे तो भी एक ज डी ऑर्बिटल खाली था है. एंड वी नीड 2D ऑर्बिटल टू बी वेकेंट सो दैट D2SP3 हाइब्रिडाइजेशन टेक्स प्लेस, बट हियर ओनली 1 वेकेंट डी ऑर्बिटल अवेलेबल. सो नेसेसरी अरेंजमेंट करने की कोई जरूरत ही नहीं, क्योंकि फायदा नहीं, तो नहीं करेगा ऐसा पेयरिंग. और कौन सा हाइब्रिडाइजेशन पॉसिबल हो जाएगा? sp3d2 हाइब्रिडाइजेशन, आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स. तो ये जो कॉम्प्लेक्स बनेगा ni nh36 2+ है ना, इसका स्ट्रक्चर कैसा होगा? 5 ऑर्बिटल 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8, फिर S, P और D ये आपस में हाइब्रिडाइज करेंगे, sp3d2 हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाएंगे, इनमें लिगेंड अपने इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करेगा, तो आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स पॉसिबल होगा. तो वाई इसने पूछा था है ना, CONH36 3+ इज इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स, वाई NINH36 2+ इज आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स. व्हाट इज द रीजन? Because in nickel, ammonia is a strong ligand. It can do necessary arrangement, but after arrangement also, only 1D orbital will be kept. So it can't undergo D2SP3 hybridization. जो available orbitals हैं, वो ही hybridize करेंगे. और कौन सा hybridization possible होगा? sp3d2. Clear? अब करते हैं next question. That is 9.9. Complex of platinum it is given. Question is, predict the number of unpaired electron in square planar PtCn4 2 minus ion. PtCn4 2 minus ion. Aur iska shape diya hua hai square planar. Square planar matlab hybridization DSP2. Phir puch raha hai usme kitne अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे. प्लैटिनम का एटॉमिक नंबर होता है 78 और उसका कॉन्फ़िगरेशन होगा 5d9 6s1. 78 ग्रुप 10 में बिलोंग करता है प्लैटिनम. 5d9 6s1 ज़ेनन होगा आगे. 5d9 6s1 दिस इज द कॉन्फ़िगरेशन ऑफ platinum in ground state. Now, what is the oxidation state of platinum in PtCn4 2 minus? It is plus 2. So, in Pt plus 2, the configuration will be 1 electron loss from S, 1 from D. So, it will be 5d8. 6s will be vacant, 6p will be vacant. Now, in 5d8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 unpaired electron. S is vacant, P is vacant. But he is telling that geometry is a square planar. And for square planar geometry, hybridization is DSP2. For DSP2 hybridization, 1D orbital must be vacant. We know cyanide is a strong ligand. It can do the necessary arrangement. यहाँ से एक electron को इधर pair कर देगा. एक डी ऑर्बिटल खाली, DSP2 हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा. 5D ऑर्बिटल 6s और 6p ये मिलके हाइब्रिडाइजेशन करेंगे और कॉम्प्लेक्स का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बनेगा. 4 इलेक्ट्रॉन 4 ऑर्बिटल्स में, ये 5D के ऑर्बिटल्स हैं और ये 4 D2SP
डीएसपी2 हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं जिनमें लिगेंड ने अपने इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट किए। अब देखो आप, एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं, उसने पूछा कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, नो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, एक भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होगा। तो कॉन्फिगरेशन से काफी चीजें पता लगती है, तो वी शुड नो हाउ टू राइट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशंस। आफ्टर दैट वी हैव टू सी द लिगेंड वेदर इट इज स्ट्रॉन्ग और वीक, एंड एना पछी कहवानो के वेदर इट इज पैरामैग्नेटिक डायमैग्नेटिक, हाउ मेनी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इट हैज, what is the shape of this complex, what is the geometry, hybridization, everything we can tell, coordination number, oxidation number, pachhi apne configuration and then nature of ligand, char vastu khabar hoy to we can predict the geometry, hybridization, magnetic behavior of any complex. Uske baad wala jo question hai 5.10 wo based hai crystal field theory pe, aur crystal field theory कैंसिल कर दी गई है। अब हम एक आध क्वेश्चन करते हैं फॉर इन एक्सरसाइज में से, उसमें से क्वेश्चन नंबर 9.15 बहुत सारे कॉम्प्लेक्स वहां भी दिए हैं। डिस्कस द नेचर ऑफ बॉन्डिंग इन द फॉलोइंग कोऑर्डिनेशन एंटिटीज ऑन द बेसिस ऑफ वैलेंस बॉन्ड थियरी। उसमें उसने पहला दिया है हमको FeF6 3-, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी के हिसाब से ज्योमेट्री एक्सप्लेन करना है। FeF6 3-, Fe का कोऑर्डिनेशन नंबर 6 होगा क्योंकि F6 है, 6 फ्लोरो लिगेंड है। ऑक्सीडेशन नंबर 3 होगा, नाम लिखिए आप, हेक्सा फ्लोराइडो फेरेट 3, ओके okay. उससे कोऑर्डिनेशन नंबर पता लगा 6 फॉर्मूला से, और ऑक्सीडेशन नंबर पता लगा 3। फिर फ्लोरीन कैसा लिगेंड है, तो वीक, नेसेसरी अरेंजमेंट नहीं करेगा। कौन सी हाइब्रिडाइजेशन पॉसिबल हो सकती है, ये सब क्वेश्चंस इस कॉम्प्लेक्स से पता लग जाता है। जैसे ये है कोऑर्डिनेशन नंबर 6 है, 6 है तो या तो sp3d2 होगा या फिर d2sp3 होगा। दूसरी बात ऑक्सीडेशन नंबर 3 है, ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री होगा, वो तो भले कोई सी भी हाइब्रिडाइजेशन हो, ज्योमेट्री विल बी ऑक्टाहेड्रल। फिर एफ कैसा लिगेंड है, वीक लिगेंड है, तो नेसेसरी अरेंजमेंट नहीं कर पाएगा, है ना, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स को पैर अप नहीं करेगा। अब देखते हैं कौन सा sp3d2 या d2sp3 कौन सा पॉसिबल होगा, और उस हिसाब से मैग्नेटिक प्रॉपर्टी बताते हैं हम। तो पहले कॉन्फिगरेशन लिखेंगे Fe का, इट्स आर्गन 3d6 4s2 इन +3 स्टेट, इट्स आर्गन 3d5, मतलब देयर आर 5 अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इन d ऑर्बिटल 1, 2, 3, 4 and 5। s खाली है, p खाली है, d भी खाली है, ऐसा अपन ने लिखा है ऊपर की वीक लिगेंड है, और वीक लिगेंड है तो नेसेसरी अरेंजमेंट नहीं करेगा, तो 5 जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो ऐसे घिस रहेंगे, कौन सा हाइब्रिडाइजेशन आएगा, sp3d2, दिस इज करेक्ट, वीक है ना, तो नेसेसरी अरेंजमेंट नहीं करेगा, जो इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड है उनको पेयर अप नहीं करेगा, और हाइब्रिडाइजेशन कौन सा होगा, sp3d2, 6 हाइब्रिड ऑर्बिटल फॉर्म ऑफ सेम एनर्जी, 6 हाइब्रिड ऑर्बिटल नी एनर्जी सेम, એટલે સાથે બનાવી આપણે આગળ इतना आने अलग अलग छे बदन, 4s नी एनर्जी अलग, 4p अलग, 4d अलग, बट आफ्टर हाइब्रिडाइजेशन दे ऑल बिकम आइडेंटिकल एनर्जी वाइज शेप वाइज, इन व्हिच 6 फ्लोरो लिगेंड विल डोनेट इट्स इलेक्ट्रॉन पेयर 1, 2, 3, 4, 5 and 6, एंड दीस 5 इलेक्ट्रॉन्स विल रिमेन अनपेयर्ड। अब आपसे पूछे कि पैरामैग्नेटिक है डायमैग्नेटिक, तो कॉम्प्लेक्स कैसा है, पैरामैग्नेटिक, and why it is paramagnetic, due to presence of 5 unpaired electron, and what is the magnetic moment, mu will be 5.92 bm, 5 unpaired electron 5 point something aa raha, 4 unpaired electron hoye to magnetic moment will be 4 point something, clear। ek aur complex hai co c2o4 thrice 3-, third wala
उसमें कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होगा वो आपको पता लगाना है, होमवर्क करना है. एक बात आपको मैं बता दूं कि जो ऑक्सलेट लिगेंड है C2O4 जो लिगेंड है ऑक्सलेट, दैट इज स्ट्रॉन्ग लिगेंड. साइनाइड मैंने आपको बोला था, अमाइन बोला था, फिर CO कार्बोनिल बोला था, और जो ऑक्सलेट है वो भी कैसा लिगेंड है, स्ट्रॉन्ग. तो वो भी नेसेसरी अरेंजमेंट कर सकता है, अनपेड इलेक्ट्रॉन्स को पैर अप करेगा, और मैक्सिमम कॉम्प्लेक्स कैसे होंगे, इनर ऑर्बिटल. तो कोई जरूरी नहीं हमेशा कि स्ट्रॉन्ग लिगेंड हो तो इनर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स ही बनता है ना. कभी कभी आउटर ऑर्बिटल कॉम्प्लेक्स भी बन सकता है अगर लिगेंड स्ट्रॉन्ग है तब भी. जैसे एक एग्जाम्पल आपको दें, इसका बोर्ड में पूछा हुआ है, व्हाट इज द मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ K4Ni CN4. What is the magnetic moment of this? या पूछेंगे कि ये डायमैग्नेटिक है पैरामैग्नेटिक, तो हमारे दिमाग में तुरंत आता है कि साइनाइड जो है वो स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, इलेक्ट्रॉन्स को पेयर कर देगा, इसीलिए तो डायमैग्नेटिक कॉम्प्लेक्स होगा. लेकिन ऐसा नहीं, हमेशा मैंने आपको बोला ना, जैसे स्ट्रॉन्ग लिगेंड है तो पेयर अप करेगा, वो बात सही है, लेकिन हमेशा वो डायमैग्नेटिक ही कॉम्प्लेक्स बनेगा, इट इज नॉट सो. वी हैव टू सी द कॉन्फिगरेशन. हम क्या करते हैं, इसमें निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल के और फिर कॉन्फिगरेशन से बता देते हैं पैरामैग्नेटिक या डायमैग्नेटिक. कैसे करते हैं गलती वो मैं बताती हूँ. पहले इसमें निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट निकाला, दिस इज प्लस फोर, एक्स माइनस फोर इक्वल जीरो, सो एक्स इज जीरो, मतलब निकल इज इन जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट. So what is the configuration of nickel actually? 3d8, 4s2. अब हम बोल देते हैं कि 8 electrons हैं. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और 8. S में 2 है, 2 unpaired electrons दिख रहे हैं. तो ये complex तो कौन सा होगा? Paramagnetic. But ऐसा नहीं है. Ligand भी देखना है. Ligand is strong है. Pair करेगा electrons. ये दो यहाँ पे pair up हो जाएंगे. क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट तो जीरो है, तो अगर ये दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पेयर अप हो गए तो फिर कॉम्प्लेक्स कैसा बनेगा, डायमैग्नेटिक. तो इसका मैग्नेटिक मोमेंट कितना आएगा, जीरो. ऑलवेज व्हेनेवर देयर इज स्ट्रॉन्ग लिगेंड, इट विल डू नेसेसरी अरेंजमेंट, इट विल पेयर अप द इलेक्ट्रॉन्स, एंड आफ्टर पेयरिंग अप ओनली यू कैन फाइंड आउट पैरामैग्नेटिज्म, हाउ मेनी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इट हैज. इसकी जगह पे वीक लिगेंड होता तो दो अनपेड इलेक्ट्रॉन रहते, पेयर नहीं होते, लेकिन क्योंकि लिगेंड स्ट्रॉन्ग था इसलिए वो पेयर अप हो गया. इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं. और देखिए बताती हूँ मैं, जैसे पूछेगा कि NiH2O6 2 प्लस ग्रीन है और NiCN4 2 माइनस कलरलेस है. NiH2O6 2 प्लस, NiH2O6 2 प्लस, ये ग्रीन है ना, दिस इज ग्रीन, और NiCN4 2 माइनस, ये कलरलेस. ऐसा क्यों, दिस इज कलरलेस, व्हाट इज द रीजन. तो हमने डी ब्लॉक एलिमेंट, इसमें भले कलर वाला जो टॉपिक है वो कैंसल्ड है, बट इन डी ब्लॉक एलिमेंट चैप्टर नंबर 8 वी हैड डन दैट, इफ इन अ कॉम्प्लेक्स और इन अ कंपाउंड ऑफ transition element one or more unpaired electron is present, then the complex is colored, and if unpaired electron is not there then the complex is colorless. So just we have to find out in which complex unpaired electron is there. Obvious it is green in color, so in this complex we have unpaired electron, but in this complex all electrons will be paired. Wo configuration likh ke bolna padega, khali aise nahi कि इसमें नहीं है, आपको नहीं कैसे नहीं है वो आपको बताना पड़ेगा. तो इसमें निकल का ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू है, तो इसका कॉन्फिगरेशन कैसे बनेगा इस कॉम्प्लेक्स का, 3d8 होगा, और 3d8 फोर ऑर्बिटल्स में ऑक्यूपाई हो जाएंगे क्योंकि जो लिगेंड है वो स्ट्रॉन्ग लिगेंड है. तो 3d8 में जो 8 इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो फोर ऑर्बिटल में ऑक्यूपाई. अब सारे इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हो गए, साइनाइड स्ट्रॉन्ग है ना, पेयर अप कर दिया, पेयर कर दिया तो अनपेड इलेक्ट्रॉन है ही नहीं, इसे कॉम्प्लेक्स कैसा होगा, कलरलेस. और उसमें अगर आप देखोगे वाटर वीक लिगेंड है,
उसमें रहेंगे दो अनपेड इलेक्ट्रॉन, निकल का कॉन्फिग्रेशन यहाँ पे भी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस टू ही है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट हो तो कॉन्फिग्रेशन क्या होता है 3d8, 3d8 का मतलब है दो अनपेड इलेक्ट्रॉन, 1, 2, 5, 6, और अगर दो अनपेड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है तो वो कलर्ड होगा। इसमें पैर किया उसमें क्यों पैर नहीं होगा, क्योंकि वाटर कैसा लिगेंड है, वीक लिगेंड है, और वीक लिगेंड पैर अप नहीं करेगा तो अनपेड इलेक्ट्रॉन एज इट इज, सो इट विल बी कलर्ड एंड इट्स कलर विल बी ग्रीन। कलर याद रखने की जरूरत नहीं है, हमको सिर्फ ये बताना है whether they are colored or not. So if there is unpaired electron in the complex, it is colored. And if no unpaired electron, all electrons are paired, then the complex will be diamagnetic. So color से भी पूछ सकते हैं अपन को, सब सब केस में, कोई भी पूछे वो, magnetic behavior से पूछे या color से पूछे या geometry पूछ रहा है, hybridization पूछ रहा है, सब में same procedure follow करना है. We have to find the coordination number, we have to find the oxidation number, है ना, देन वी हैव टू राइट इट्स पॉसिबल ज्योमेट्री, देन वी हैव टू राइट पॉसिबल हाइब्रिडाइजेशन, फिर आप उससे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन से आप सॉलिड बता सकते हो कि कौन सा हाइब्रिडाइजेशन, फिर लीगेंड कैसा है ना, स्ट्रॉन्ग लीगेंड है या वीक लीगेंड है वो भी पता होना चाहिए, अगर स्ट्रॉन्ग लीगेंड है तो पेयर करो, स्ट्रॉन्ग लीगेंड नहीं है तो पेयर नहीं करना है। इतना सब अगर हम कर लें तो इजिली वी कैन फाइंड आउट वेदर कंपाउंड इज कलर्ड, वेदर इट इज डायमैग्नेटिक, whether it has unpaired electron or not, what is the geometry, what is the shape, hai na, hybrid state, everything we can find out for any complex. Clear? Ab kuch limitations hain valence bond theory ki. Aur kya limitation hai? Humne assume to kar liya, maine aapko bola, aapne maan bhi liya ki ye jo ligand hai wo strong hai, cyanide bol diya, oxalate bol diya, kis base pe bola? उसके पोस्टुलेट्स में तो उसने कोई बात की नहीं, कैसे पता लगाया कि साइनाइड स्ट्रॉन्ग है पेयर कर देगा और फ्लोराइड है वो वीक है पेयर नहीं करेगा, कैसे पता लगा? दिस इज द लिमिटेशन ना, उसने कैसे पता लगाया कि भाई ये लिगेंड्स वीक है और ये स्ट्रॉन्ग है, उसको पता लगाया क्रिस्टल फील्ड थ्योरी में, स्पिनिंग। सो दिस इज द लिमिटेशन ऑफ वैलेंस बॉन्ड थ्योरी कि विद द हेल्प ऑफ दिस थ्योरी वी कैन नॉट टेल वेदर लिगेंड आर स्ट्रॉन्ग और वीक। दूसरा, इसमें सिर्फ अजम्पशंस हैं बहुत सारे, हाइब्रिडाइजेशन होता है इसीलिए कोवलेंट बॉन्डिंग होता है, सो मेनी अजम्पशंस आर देयर, इट इज बेस्ड ऑन अजम्पशन। फिर मैग्नेटिक डाटा का क्वांटिटेटिव रिप्रेजेंटेशन पता नहीं, वो तो हमको फॉर्मूला पता है म्यू इक्वल टू रूट ऑफ एन इंटू एन प्लस टू, इसलिए हम पता लगा रहे हैं, खाली हम लैब में जाके तो यही पता लगा सकते हैं ना वेदर इट इज पैरामैग्नेटिक और डायमैग्नेटिक। अब एक अनपेड इलेक्ट्रॉन होगा तो भी पैरामैग्नेटिक, पांच अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे तो भी पैरामैग्नेटिक, तो क्वांटिटेटिव आइडिया नहीं बताता है फॉर मैग्नेटिक बिहेवियर। फिर कुछ कॉम्प्लेक्सेस की स्टेबिलिटी नहीं बताता, जैसे हमने इतने सारे कॉम्प्लेक्सेस पढ़े उसमें कुछ कॉम्प्लेक्स बहुत ज्यादा स्टेबल है और कुछ कॉम्प्लेक्सेस अनस्टेबल है, कौन से कॉम्प्लेक्स स्टेबल है कौन से अनस्टेबल है वो इस थियरी से तो पता नहीं लगा सकते, वो क्रिस्टल फील्ड थियरी से पता लगाते हैं स्टेबिलिटी ऑफ कॉम्प्लेक्स कंपाउंड। फिर वीक और स्ट्रॉन्ग लिगेंड में डिफरेंस नहीं कर सकता, फिर अगर कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है तो स्क्वायर प्लानर होगा या टेट्राहेड्रल, उसमें करेक्ट डिफरेंस नहीं बता सकते हम, कभी कभी खाली ऑर्बिटल होगा डी का तो भी डीएसपी2 हाइब्रिडाइजेशन नहीं होता है। सो फॉर कोऑर्डिनेशन नंबर 4 वी कैन नॉट श्योर दैट वेदर इट इज टेट्राहेड्रल और स्क्वायर प्लानर ज्योमेट्री, सो एटलीस्ट 4 to 5 पॉइंट्स यू हैव टू रिमेंबर for the limitations of valence bond theory. यहाँ पे हमारा chapter complete होता है, हम लोग कल से first chapters के in text और exercise question जो भी syllabus में है वो हम discuss करेंगे, यहाँ पे जो numerical होंगे उसको हम solve करेंगे। Clear? आपने अगर attendance नहीं डाली है तो आप attendance डाल दीजिए, फिर हम हमारा lecture बंद करते हैं। So from tomorrow onwards we will talk about chapter 1 फन से स्टार्ट करेंगे और उसमें हम लोग क्या डालेंगे, इन टेक्स्ट और एक्सरसाइज क्वेश्चंस, जो भी जैसे डिलीटेड है ना बहुत सारा, तो पीछे के क्वेश्चंस में पता नहीं चलता कौन सा डिलीट हो गया है कौन सा है, तो हम एक एक क्वेश्चन करेंगे सॉल्व, आप नोटबुक में नोट करते जाइएगा, एग्जाम में याद करने में ईजी पड़ेगा, हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे सब, न्यूमेरिकल है तो हम सॉल्व करेंगे और अगर थियरी है तो मैं आपको डिस्कस करके बताऊंगी कि आटलू क्वेश्चन लिखवानू आ लिखवानू, तो एग्जाम्स माटे सारू प्रिपरेशन थी जैसे।
क्लियर चैप्टर फर्स्ट थी इन टेक्स्ट अने एक्सरसाइज क्वेश्चन खास आपणे करशुं अटेंडेंस नाखी देजो बेटा अने टेक केयर ओके बाय.